প্লেটের কোনো একটা সামান্য নড়াচড়ার অর্থই হলো ভূকম্পন, যার থেকে রেহাই পাওয়ার কোনো উপায় নেই। বিশেষজ্ঞরা বলছেন, রিস্কে তো বাংলাদেশও রয়েছে। বাংলাদেশের সরকার সেই প্রিকশন নিতে প্রস্তুত। সরকার পক্ষের দাবি, ভূমিকম্পের মতো দুর্যোগ মোকাবিলায় সর্বক্ষণ সে দেশের বাকি নেই। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम अलैकुम व्यूअर्स, मैं हूँ एहसान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन विद एहसान। व्यूअर्स, वेस्ट बंगाल मीडिया, इंडियन मीडिया कह रहा है कि बांग्लादेश ने तुर्की में जो जलजला आया है उसके लिए इमदाद का ऐलान कर दिया है। हम अपने जो तुर्की के मुसलमान बहन भाई हैं उसके साथ खड़े हुए हैं। ये बांग्लादेश की हुकूमत की तरफ से अनाउंसमेंट भी आ गई है। लेकिन इसके साथ साथ जो वेस्ट बंगाल मीडिया कह रहा है, मेरे पास वो वीडियो क्लिप भी है, वो भी हम देखेंगे। वो कह रहा है कि जनाब, जो मोस्ट पॉपुलेटेड सिटी है बांग्लादेश की, ढाका, वो भी रिस्क में है क्योंकि वो मिडल पॉइंट में आती है एशिया के, और जो टाइटोनिक एक प्लेट होती है ज़मीन के अंदर, वो जब भिड़ती है तो जलजला आता है। इसी तरह टर्की है, वो भी यूरोप के मिडिल पॉइंट में आता है, एशिया के मिडिल पॉइंट में उस तरफ आता है, तो उसके नीचे ज़मीन के अंदर जो प्लेट है वो जब जुड़ती है तो इसके वजह से ज़्यादा तबाही आई है टर्की में। तो ये है क्या, क्या वाकई ही बांग्लादेश रिस्क पे है? अल्लाह ना करे कि वो इस तरह के जो जलजला है जिसने तबाही मचाई है तुर्किया में, वो अल्लाह ना करे किसी और मुल्क में भी आए और ये रिपोर्टें, ये अंदाजे, ये एनालिसिस सब के सब गलत हो जाएं। लेकिन वेस्ट बंगाल मीडिया इसके ऊपर क्या कह रहा है, पहले हम वो वीडियो देख लेते हैं, फिर उसके ऊपर हम डिटेल से बात करेंगे। मैं रिएक्शन भी दूंगा और आपको बताऊंगा कि किस तरह से पाकिस्तान और दीगर ममालिक जो इमदाद लेकर पहुँच चुकी हैं, रेस्क्यू टीमें जा रही हैं, किस तरह से पाकिस्तान की आर्मी पहुँच गई है तुर्की में, और इसके साथ साथ जो बांग्लादेश की आर्मी भी तैयार है और बांग्लादेश ने भी इमदाद का ऐलान किया। ये बड़ी बात होती है। पहले हम वीडियो देखते हैं, फिर इसके ऊपर बात करेंगे। जुड़े रहिएगा आखिर तक, बहुत ही अहम वीडियो है, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल एहसान रिएक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल पर नए आए हैं, अभी अभी विजिट किया है चैनल को, सबसे पहले तो कर लें आप सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, वीडियो को लाइक भी किया करें और कमेंट सेक्शन में आप अपनी फीडबैक से हमें जरूर आगाह भी किया करें। व्यूअर्स, अंत तक इस वीडियो को जरूर देखना है, फिर इसके ऊपर हम बात करेंगे। 3, 2, 1 एंड क्यू। 24 ঘন্টায় তৃতীয়বার কেঁপে উঠল তুরস্ক, এটা যেন মৃত্যুপুরী। তুরস্কে বারবার ভূমিকম্প হওয়ার কারণটা ঠিক কি? বিশেষজ্ঞরা বলছেন, বাংলাদেশের বেশ কিছু এলাকার মানুষেরও কিন্তু এই মুহূর্তেই সতর্ক হওয়ার দরকার রয়েছে। ভূমিকম্পের ঠিক আগে পাখিরা কি অদ্ভুত আচরণ করছিল জানেন? তুরস্কে একটা প্রবাদ প্রচলিত রয়েছে, জমিনি নিয়তি, মানে বুঝছেন, একবার নয়, দুবার নয়, তিন বার তুরস্কের সঙ্গে কি খেলা খেলছে প্রকৃতি। 4,000-এর বেশি মানুষ একেবারে স্পট ডেথ, আবারও কি ভূকম্পন হতে পারে? তুরস্কের এই অবস্থা দেখে আটকে উঠছে গোটা দুনিয়া, কারণ আটকে ওঠার মতোই সেখানকার পরিস্থিতি। বাংলাদেশের সংবাদ মাধ্যম News24 এর রিপোর্ট বলছে, প্লেট টেকটনিক্স অবস্থানের মধ্যে ইউরেশিয়ান, বার্মা মাইক্রোপ্লেট এবং ইন্ডিয়ান, এই তিন প্লেট বাউন্ডারির সংযোগস্থল ও কাছাকাছি অবস্থানেই রয়েছে বাংলাদেশ। মনে করে দেখুন, 2021 সালে পরপর কয়েকবার ভূমিকম্পে কেঁপে উঠেছিল সিলেট, 2022 সালে পাশের দেশে উৎপত্তি হওয়া ছোট ও মাঝারি ভূকম্পনে কেঁপেছে রাজধানী ঢাকা সহ চট্টগ্রাম সহ বেশ কয়েকটা এলাকা। তবে সব থেকে ঝুঁকিপূর্ণ বলা যেতে পারে ঢাকা, কারণ সেখানকার নগর পরিকল্পনাবিদদের দাবি, ঢাকা শহরের ভবনগুলো নির্মাণে ত্রুটি রয়েছে। বেশিরভাগ ভবনই তৈরি হয়েছে জলাভূমি ভরাট করে, সেখানকার মাটির সক্ষমতা যাচাই করা হয়নি। মাঝারি মানের ভূমিকম্পগুলো হলেও এগুলো ভেঙে ব্যাপক প্রাণহানি হতে পারে। বাংলাদেশের সরকার সেই প্রিকশন নিতে প্রস্তুত। সরকার পক্ষের দাবি, ভূমিকম্পের মতো দুর্যোগ মোকাবিলায় সর্বক্ষণ সে দেশের বাকি নেই, প্রস্তুত রয়েছে। এবার এই ছবিটা আপনি দেখুন। টুইটারে দাবি করা হচ্ছে, তুরস্কের ভূমিকম্পের ঠিক আগে এরকমই অদ্ভুত আচরণ করছিল সেখানকার পাখিরা। প্রাকৃতিক বিপর্যয় আসার আগে জীবজন্তুরা যে টের পেয়ে যায় অনেকটা আগেই, সেটা নিশ্চয়ই আপনি জানেন, যদিও এই ভিডিওটির সত্যতা যাচাই করেনি প্রথম কলকাতা। সিরিয়ায় এরই মাঝে মৃতের সংখ্যা বেড়ে দাঁড়িয়েছে 1,136 জন, দুই দেশের আহতের সংখ্যা কয়েক হাজার।
এই দুটো দেশের হাসপাতালগুলোতে উপচে পড়ছে মৃতদেহ, চারিদিকে শুধুমাত্র কান্নার রব, হাহাকার, স্বজন খোয়ানো। ভিউয়ার্স, আপনি এই ভিডিও দেখে কিস তরহ সে জো ওয়েস্ট বেঙ্গল মিডিয়া হ্যায় ও কহ রহা হ্যায় কি জো টেকটোনিক এক প্লেট হোতি হ্যায় জমিন কে আন্দর, ইন্ডিয়া, বর্মা অর ফির সাথ হি সাথ বাংলাদেশ জো ইস ওকেশন পর হ্যায় ও বাংলাদেশ সেন্টার মিডল পয়েন্ট আতা হ্যায় ইয়ানি ঢাকা জো সিটি হ্যায় সিলেট সিটি হ্যায় তো বাংলাদেশ को भी चाहिए कि अपने फायर फाइटर्स को तैयार रखें, अपने रेस्क्यू अहलकार को इसके लिए निमटने के लिए हर वक्त तैयार रहना चाहिए कुदरती आफात के साथ। लेकिन बांग्लादेश ने जनाब जो तुर्किया में इतना बड़ा जलजला आया, अर्थक्वेक आया है, उसके लिए जनाब इमदाद का ऐलान किया है और उन्होंने कहा है बांग्लादेश की गवर्नमेंट ने कि हम अपने तुर्की के जो बहन भाई हैं उनके साथ इस बुरे वक्त में, इस बुरे हालात में उनके साथ हम कंधे के साथ कंधा मिलाकर खड़े हुए हैं, उन्हें परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। और इसके साथ साथ व्यूअर्स, आपको ये भी बताएं कि जिस तरह से वेस्ट बंगाल मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है कि मोस्ट पॉपुलेटेड सिटी के लिहाज से, और फिर ये भी बता रहा है कि यूरोप का जो मिडिल पॉइंट है वो तुर्की है, और जिसके आपको बताया कि टेक्टोनिक जो प्लेट है वो जब आपस में भिड़ती है, साइंटिस्ट कहते हैं, लेकिन मैं इस चीज़ को नहीं मानता, मेरा इसके ऊपर बिलीफ नहीं है इतना, क्योंकि मैं कहता हूँ ये तो अल्लाह ताला की ज़ात से ही होता है, जो कुछ होता है। अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी चाहिए हम सबको और इस्तग़फ़ार करना चाहिए, अल्लाह ताला से ज़्यादा हमें माफ़ी मांगनी चाहिए। और व्यूअर्स, कि किस तरह से, लेकिन मेरी तो ये दुआ है कि कोई भी मुल्क इस तरह की बड़ी आफात से, बड़ी आफत से अल्लाह ताला उसको अपने कर्म से, फजल से, रहम से उसे बचा के रखे, यानी ये तो बहुत बड़ी तबाही होती है। और किस तरह से पाकिस्तान की जो आर्मी है, उसके दस्ते, उसके रेस्क्यू अहलकार, फायर फाइटर्स और उसके साथ साथ मेडिकल टीम और पैरामेडिकल स्टाफ, डॉक्टर्स चले गए हैं टर्की में, दो पाकिस्तान से जो आर्मी के जहाज़ हैं व्यूअर्स वो भी पहुँच चुके हैं टर्की में, और कमोपेश 30 से 50 बिस्तरों का बेड लगाएंगे वहाँ पर, वो उनका इलाज भी करेंगे जो जलजला मुतासरीन हैं, जो अर्थक्वेक से बहुत ज़्यादा जिन अफेक्टेड लोग हैं। आपको पता है कि सर्दियों के दिन हैं और वहाँ पर विंटर सीज़न चल रहा है, सर्दी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है, ऑपरेशन करने का मसला है, रेस्क्यू करने का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन फिर भी पाकिस्तान की टीम तो चली गई है, अब बांग्लादेश ने भी ऐलान कर दिया है, लेकिन इस रिपोर्ट जिस तरह से किया गया वेस्ट बंगाल मीडिया की तरफ से, और एक किस्म का मैं कहता हूँ इन्होंने डरा दिया है। लेकिन हमारा तो अकीदा, हमारा बिलीफ तो अल्लाह की ज़ात पर है, जो कुछ होता है अल्लाह की तरफ से होता है। लेकिन फिर भी एक साइंटिस्ट थ्योरी के मुताबिक इन्होंने जो बात की है, किसी हद तक इनकी भी बात भी ठीक है। और व्यूअर्स, ये वीडियो आपको कैसी लगी इसके बारे में आपने फीडबैक जरूर देना। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ एक बार फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए मुझे दें इजाजत और अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।